पैकेजिंग का असली पर्पस है प्रोडक्ट को लीक प्रूफ और एयर टाइट बनाना। प्रेस्टो वैक्यूम लीक टेस्टर ASTM D3078 कंप्लायंट पाउचेस और बॉटल्स की सील इंटीग्रिटी चेक करता है। फूड, फार्मा और FMCG प्रोडक्ट्स में लीकेज इज इक्वल टू जीरो शेल्फ लाइफ और जीरो सेफ्टी। ये टेस्ट इंश्योर करता है कि सील स्ट्रॉन्ग है और प्रोडक्ट कंटामिनेशन फ्री रहे। वैक्यूम टेस्ट से हर बैच का लीकेज इंस्टेंटली डिटेक्ट होता है। फॉर मोर सच इन्फॉर्मेशन रिगार्डिंग दिस इक्विपमेंट यू कैन कॉन्टैक्ट प्रेस्टो।